सिस्टम में आग लगा दूं। आइए देखते हैं बैठन बनाएगा। हेलो एक्सक्यूज मी, हाँ जी, मैं जस्ट एक नॉर्मल प्रैंक कर रहा हूँ, है ना? अच्छा, आप मुझे लव का मतलब बता सकते हो? लव का मतलब? हाँ। लव का मतलब बहुत सिंपल होता है। बता दो। लव का मतलब होता है एल को लगा के, ओ को दबा के, वी में डाल के, ई की आवाज है, वो लव कहते हैं। सच्चा प्यार। ओ भाई ये रियल है क्या? अगर आपको लगता है कि हाँ ये रियल है तो भाई कमेंट कर दो, और वीडियो पसंद आए तो एक फॉलो और एक शेयर कर दो। थैंक यू।